अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज हम सीखेंगे वर्ड ए के बारे में। लफ्ज है ये ए, साउंड है इसकी ए। लफ्ज है ये ए, साउंड है इसकी ए ए ए ए ए। एरोप्लेन एरोप्लेन एरोप्लेन। ए एंट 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 एंट। ए alligator alligator alligator। a aeroplane a ant a alligator। लफ्ज है ये ए, साउंड है इसकी ए। नेक्स्ट पेज पे लफ्ज है ये ए, साउंड है इसकी ए ए। एम्बुलेंस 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 एम्बुलेंस। ए alligator alligator alligator। ए ant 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 ant। लफ्ज है ये ए, साउंड है इसकी ए एम्बुलेंस ए alligator ए ant ant ant। लफ्ज है ये ए, साउंड है इसकी ए। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अल्लाह आपको अपनी नेमती रहमती बरकती अता फरमाए। अल्लाह हाफिज।